Hello, good morning everyone. Today is my topic stomach. The stomach is the dilated portion of the alimentary canal. Stomach हमारी alimentary canal का एक dilated portion है. It is situated in the upper part of the abdomen, extended from beneath the left costal margin region into the epigastric and umbilical region. Much of the stomach lies under cover of the lower ribs. The stomach relatively fixed at both ends, but is very mobile in between. Anatomical description of the stomach. Stomach ki shape roughly J-shaped ki pai jati hai. The stomach has two openings, the cardiac and pelvic orifices. Two curvatures, the greater and the lesser curvature. Two surfaces, anterior and posterior surfaces. Also, the stomach is divided into four parts. Commonly, stomach को चार भागों में बांटा गया है. Fundus, body, pyloric antrum, pylorus, जिसे pyloric sphincter या pyloric canal भी कहते हैं. Parts of stomach. Fundus. This is dome-shaped and project upward and to the left of the cardiac orifice. It is usually full of gas. Body. This extends from the level of the cardiac orifice to the level of the insula angularis, a constant nose in the lower part of the lesser curvature. A third part, pyloric antrum, extend from the insula angularis to the pylorus. Pylorus, most tubular part of the stomach. The thick muscular wall is called the pyloric sphincter, and the cavity of the pylorus is the pyloric canal. ये stomach के basically चार part, इसे fundus कहते हैं, और ये greater curvature, और ये lesser curvature. और ये जो ओपनिंग है ऊपर वाली जहाँ इसोफेगस ओपन होती है इसे कार्डिक ओरफाइसिस कहते हैं. और ये पाइलोरस. कर्वेचर ऑफ द स्टमक. लेसर कर्वेचर एंड ग्रेटर कर्वेचर. लेसर कर्वेचर फॉर्म द राइट बॉर्डर ऑफ द स्टमक एंड एक्सटेंड फ्रॉम द कार्डिक ओरफाइस टू द पाइलोरस. इट इज सस्पेंडेड फ्रॉम द लीवर बाय द लेसर ओमेंटम. ग्रेटर कर्वेचर much longer than the lesser curvature and extend from the left of the cardiac orifice over the dome of the fundus and along the left border of the stomach to the pylorus. The gastrosplenic omentum, iska main ligament hai, extend hota hai, jo extend from the upper part of the greater curvature to the spleen. The greater omentum, extend from the lower part of the greater curvature to the transverse colon. Peritoneum completely surround the stomach. जो stomach के चारों तरफ पाई जाती है उसे peritoneum layer कहते हैं. Opening of the stomach. The cardiac orifice, the pyloric orifice. Cardiac orifice का पाया जाता है where the esophagus enter the stomach. ये वाला हिस्सा. The pyloric orifice formed by the pyloric canal, which is about 2.5 centimeters. The circular muscle coat of the stomach is much thicker here and forms the anatomic and physiologic pyloric sphincter. Basically, यहाँ पर पाया जाता है. Wall कौन-कौन सी होती हैं stomach में? Wall of the stomach, serosa, muscular wall, and mucous membrane. Serosa consisting of layers of connective tissue. Continues with the peritoneum. Muscular wall of the stomach contain longitudinal fibers, circular fibers and oblique fibers. Mucous membrane thrown into numerous folds or ridges that are mainly longitudinal in direction. The folds flatten out when the stomach is distended. Relations of the stomach. Stomach ke relations kya kya hote hain? एंटी रिलेशन में उसके कौन कौन से ऑर्गन पाए जाते हैं, उसके पोस्टी रिलेशन में कौन कौन से ऑर्गन पाए जाते हैं. एंटी रिलेशन में जो पाए जाते हैं वे एंटीरियर अबडोमिनल वॉल, लेफ्ट कोस्टल मार्जिन, लेफ्ट प्लूरा एंड लंग, डायफ्रेगम एंड द लेफ्ट लोब ऑफ द लीवर. पोस्टी रिलेशन में जो पाए जाते हैं लेसर सैक, डायफ्रेगम, स्प्लीन, लेफ्ट सुप्रारिनल ग्लैंड, अपर पार्ट ऑफ द लेफ्ट किडनी, स्प्लिनिक आर्टरी, पेनक्रियाज, transverse colon and transverse mesocolon. ये आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं. ये transverse colon है. ये हमारा
जो डॉटेड लाइन में स्टमक है, ये ट्रांसवर्स कोलन है, ये ट्रांसवर्स मिजोकोलन, ये डायफ्रेगम, स्प्लीन, ऐसे इस प्रकार से सभी यहाँ पर दर्शाए गए हैं और इस डायग्राम में भी आप अच्छी तरह से देख सकते हैं। ये कुछ कैविटी हैं, कैविटी होलाइजर सैक, गैस्ट्रोस्प्लीनिक मोमेंटम, यहाँ पर स्टमक को दर्शाया गया है। ब्लड सप्लाई ऑफ द स्टमक, कौन कौन सी आर्टरीज वहाँ पर ब्लड सप्लाई प्रदान करती हैं। आर्टरीज ऑफ द स्टमक, ऑल द ब्रांच ऑफ द सीलिक आर्टरी, लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी, राइट गैस्ट्रिक आर्टरी, शॉर्ट गैस्ट्रिक आर्टरीज, लेफ्ट गैस्ट्रो पाइपोलिक आर्टरी एंड फिफ्थ राइट गैस्ट्रोपिपलिक आर्टरी। लेफ्ट गैस्ट्रिक आर्टरी अराइज फ्रॉम द सीलिक आर्टरी, इट सप्लाइज द लोअर थर्ड ऑफ द इसोफेगस एंड द अपर राइट पार्ट ऑफ द स्टमक। राइट गैस्ट्रिक आर्टरी अराइज फ्रॉम द हेपेटिक आर्टरी एट द अपर बॉर्डर ऑफ द पाइलोरस एंड सप्लाइज द लोअर राइट पार्ट ऑफ द स्टमक। शॉर्ट गैस्ट्रिक आर्टरीज अराइज फ्रॉम द स्प्लीनिक आर्टरी एंड सप्लाई फंडस ऑफ द स्टमक, ये फंडस को सप्लाई करती है। लेफ्ट गैस्ट्रोपिपलिक आर्टरी अराइज फ्रॉम स्प्लीनिक आर्टरी एंड सप्लाई द ग्रेटर कर्वेचर, ऐसे ही राइट गैस्ट्रोपिपलिक आर्टरी अराइज फ्रॉम द गैस्ट्रोड्यूडेनल ब्रांच ऑफ द हेपेटिक आर्टरी एंड सप्लाइज द स्टमक अलोंग द लोअर पार्ट ऑफ द ग्रेटर कर्वेचर। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आर्टरीज यहाँ से निकल रही हैं, ये राइट गैस्ट्रिक आर्टरी, सिस्टिक आर्टरी, राइट ब्रांच है ये, इसकी लेफ्ट ब्रांच, ये अयोटा से सभी यहाँ से आर्टरीज निकल रही हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। अ वेन्स ऑफ द स्टमक, द वेन ड्रेन इनटू द पोर्टल सर्कुलेशन, द लेफ्ट एंड राइट गैस्ट्रिक वेन ड्रेन डायरेक्टली इनटू द पोर्टल वेन, द शॉर्ट गैस्ट्रिक वेन्स एंड द लेफ्ट गैस्ट्रोपिपोलिक वेन ज्वाइन द स्प्लीनिक वेन, द राइट गैस्ट्रोपिपोलिक वेन ज्वाइन द सुपीरियर मेजेंट्रिक वेन। यहाँ आप साफ साफ देख सकते हैं। लिम्फेटिक ड्रेनेज ऑफ द स्टमक, द लिम्फ वेसल फॉलो द आर्टरीज इनटू द लेफ्ट एंड राइट गैस्ट्रिक नोड्स, द लेफ्ट एंड राइट गैस्ट्रोपिपोलिक नोड्स एंड द शॉर्ट गैस्ट्रिक नोड्स। ऑल लिम्फ फ्रॉम द स्टमक इवेंचुअली पासिस टू द सीलिएक नोड्स लोकेटेड अराउंड द रूट ऑफ द सीलिएक आर्टरी ऑन द पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल। यहाँ आपको बिल्कुल साफ स्पष्ट दिखाई दे रहा है, ये नोड्स हैं हमारे शॉर्ट गैस्ट्रिक नोड्स, ये स्प्लीनिक नोड्स हैं। नर्व सप्लाई ऑफ द स्टमक, द नर्व सप्लाई इंक्लूड्स सिंपैथेटिक फाइबर्स ड्राइव्ड फ्रॉम द सीलिएक प्लेक्स एंड पैरासिंपैथेटिक फाइबर्स फ्रॉम द राइट वेगस पोस्टीरियर वेगल ट्रंक एंड द लेफ्ट वेगस एंटीरियर वेगल ट्रंक नर्व्स। ये आप देख सकते हैं एंटीरियर वेगल ट्रंक, यहाँ पर पोस्टीरियर वेगल ट्रंक ये ब्रांच सप्लाई कर रही है। थैंक यू फॉर लिसनिंग केयरफुली।